हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता चल गया होगा, नेपाल अभी आना बिल्कुल सेफ़ नहीं है। यहाँ पे फ्लड्स के कारण काफ़ी लोगों की जान चली गई है और अभी मैं नेपाल में हूँ। मैं यहाँ की कंडीशन समझ सकता हूँ। आप जब तक कुछ तस्वीरें देखिए। आप अभी अगर नेपाल आने का प्लान कर रहे हैं, कुछ टाइम के लिए उसको पोस्टपोन कर दीजिए। और यहाँ की कंडीशन अभी उस लायक नहीं है कि आप आके एंजॉय करें, क्योंकि यहाँ काफ़ी लोगों की जान जा चुकी है। आगे की अपडेट मैं आपको देता रहूँगा। थैंक यू।